गुड इवनिंग, आई एम अनिल अग्रवाल, फॉर्मर चीफ मैनेजर पंजाब नेशनल बैंक। इन दिस वीडियो वी विल ट्राई टू डिस्कस सम हार्ड लेसन्स ऑफ लाइफ। इन दिस लाइफ वी लर्न मैनी लेसन्स एंड एवरी डे वी गेट सम न्यू लेसन एंड दैट लेसन इज डिफरेंट देन पास्ट एंड दैट मेक्स ए पर्सन विद एक्सपीरियंस डिफरेंट देन अदर्स because person with experience can face this challenge effectively, but others are broken. One thing we have to remember in life, we cannot change the circumstances. Things will happen as it may. The humans have to change according to circumstances. Before March, nobody have ever dreamed that country will be inflicted with such a deadly disease. Everyone was in jolly mood, planning everything. Even some of the people, they quit the job, started preparation for bank jobs, and so on. But if you see my videos, every time I told my subscribers, never quit your job unless another job is in your hand. Every time I advise, if you are clerk, move to officer. Don't look at the name of organization, because experience in the cadre will be more important than the name of organization. 2 years ago, there were some employees, those were clerk in nationalized bank. They got selected as PO. They asked me that should we join PO as RRB? I told them, yes, you should join. They were telling, we are in a bigger name, should we go? Still, I told them, go. Experience of officer will be much more helpful than experience in clerk. And today, now they are happy lot. Now they are eligible for this new concept of SBI, circle-based officer. So you are not aware what is in store for you in future. But the important thing is we have to change as per circumstances. We have to redraw our strategies as per changed circumstances. Every human has to struggle in life. And life is always full of struggle. Just now I read a comment of one girl saying, hey, hey, sir, State Bank was my dream. It is shattered. Hey, hey, sir. He may be laughing. He may be making sarcastic comments. But is it in hand of anybody to decide what will be the strategy of State Bank for recruitment? It is the employer who will decide how they will take the people. So if they have changed, if they are going for a specific system, it is up to them. But they have not said that they will not take probation officer or clerks. Only thing, our worry is, we were waiting for PO. But PO has not come, something else has come, and this is giving us worry. Why? Because some of you may be feeling that your vacancies are snatched away by somebody else. But it may not be true. These may be additional vacancies. These may be same vacancies. These may be out of the vacancies of PO. Nobody knows. So when it is mystery, when it is not clear why we are so much upset or so much cheerful, because every circumstance will be good for someone, maybe bad for somebody else. Now, some employees, those are officer in private sector bank, having more than 2 year experience, today they are cheerful. The officers, those are working in other banks and not happy with their job, want to move out of the organization, they are happy lot, they have got an opportunity. So, circumstances are good or bad, it depends upon my yardstick. The no circumstance is good or bad, per se,
For someone this news may be good, for others it may be bad. But why it is bad for someone? Because he is assuming that my post is being snatched away by somebody else. But it may prove to be false later on. We are not aware whether SBI PO vacancies are adjusted against this, or SBI PO vacancies are coming, or SBI PO vacancies are intact. Nobody knows. Let clarity come. Why we are becoming over emotional? My advice to each one of you is, every day in life is a learning point. So don't be upset. Focus on your studies. You can focus on those exams where notification is already out, like RRB, and the IBPS PO notification is scheduled for first fortnight of August. Wish that this comes, and then you can focus on IBPS PO and so on. So my request to each one of you is, don't feel let down. Because when we have expectations and it does not happen, naturally we get hit. You are hit, I am also feeling sad. I am sharing your sentiments. I am not very cheerful by seeing this notification. But still, I have not lost the hope. I am still hopeful something is good in store for each one of us. Let this come out. Let more clarity come out. Then we will speak about that. But one thing, fine print is there. If there is movement of people from one organization to another, again, these posts are going to fall vacant. And these will be made available to you only. So indirectly, this is also a good news for you. It is not bad news for you. Yes, some of you may be feeling that I was thinking that this turned out to be PO notification. I can directly apply and get success. But you are not aware, every time in SBI PO also, in final selected candidate, good number of existing employees of banks get selection because they are experienced. They may be working as clerk in other banks, they may be working as officer in other banks, they pass the probation officer written exam, then in interview they get higher marks and they are making through. So still they are competing with you. So it is not a direct gain or loss to someone. I don't think you should count like that. Be cheerful, focus on study, more especially for the exams where notification is already out. This is my advice. Ab yahi baatein hum Hindi mein karenge. SBI circle based officer ka notification aaya. Kuch logon ko acha laga, kuch ko acha nahi laga. Acha kyun nahi laga? Kyunki sab log SBI PO ki intezar kar rahe hain. Sabko ye tha ki SBI PO aayega. Aa gaya kuch aur. और सबने एक पोजीशन बना ली, कहीं ये तो नहीं है कि ये हमारी वैकेंसी ही इसमें चली गई, अभी किसी को कुछ पता नहीं है। फिर भी लोगों ने मन के अंदर एक धारणा बना ली। धारणा बनाने से क्या हुआ कि उनको दुख होना शुरू हो गया। पर जो आपको एक्सपीरियंस होता है लाइफ के अंदर, वो आपको इस तरह के जो न्यूज है उनको सहने की क्षमता देता है। सर्कमस्टांसेस हम नहीं बदल सकते, सर्कमस्टांसेस होंगे। ऑर्गेनाइजेशन को कैसे रिक्रूटमेंट करनी है ये ऑर्गेनाइजेशन डिसाइड करेगा। हमें अपने को ढालना है इस तरीके से कि हम उस सिलेक्शन को ले सकें। अब मान लीजिए एसबीआई सर्कल बेस्ड ऑफिसर लेना चाहता है, तो इसका ये तो कहीं भी मीनिंग नहीं निकल रहा कि वो पीओ नहीं लेगा, कहीं मीनिंग नहीं निकल रहा है। अब लेगा या नहीं लेगा ये आने वाला वक्त बताएगा। क्या इन दिनों में एग्जाम हो सकता है या नहीं हो सकता है ये आने वाला वक्त बताएगा। फरवरी के महीने तक किसी को नहीं पता था कि हमारे देश में कोविड जैसी महामारी आ जाएगी। हर आदमी चीयरफुल था, कई लोगों ने बेचारों ने नौकरी भी छोड़ दी, नौकरी छोड़कर तैयारी भी शुरू कर दी, और आज वो बड़ी विकट स्थिति में है।
अगर आप मेरी पिछले 2-3 सालों की वीडियोस देखेंगे, मैंने हर बार ये कहा है, जब तक आपको कोई नौकरी नहीं छोड़नी है, जब तक आपके पास अल्टरनेट असाइनमेंट नहीं है। 2 साल पहले कुछ लोगों ने मुझसे पूछा कि सर आज हम इस बैंक के अंदर हैं, इसका बड़ा नाम है, RRB में हमारी ऑफिसर की सिलेक्शन हो गई है, क्या मुझे जाना चाहिए? मैंने कहा जाना चाहिए। उन्होंने कहा सर RRB तो छोटा है और ये बैंक बड़ा है। मैंने कहा बैंक के ब्रांड नेम से मत जाइए, आप जाइए रैंक से, क्योंकि जो रैंक का एक्सपीरियंस है आपके काम आएगा। और आज क्या हुआ, आज RRB के वही ऑफिसर खुश है क्योंकि वो SBI के इस एग्जाम के लिए एलिजिबल हो गए हैं। ऐसे बहुत लोग थे जिनकी IDBI में सिलेक्शन हो गई, उन्होंने मुझसे पूछा कि सर दूसरे बैंक में क्लरिकल में मेरी पोस्ट आ रही है, वो पब्लिक सेक्टर है, IDBI के प्राइवेट होने का चांस है, क्या मैं AM की पोस्ट छोड़ के वहाँ क्लर्क बन जाऊँ, मेरी जॉब तो सिक्योर हो जाएगी। मैंने कहा नहीं, आप ऑफिसर हो, आपको नहीं छोड़ना चाहिए, आपको कंटिन्यू रहना चाहिए, क्योंकि जो एक्सपीरियंस ऑफिसर का है वो आपके ज़्यादा काम आएगा। कुछ लोगों ने सलाह मानी, कुछ ने नहीं मानी, जिन्होंने सलाह मान ली आज वो खुश हैं क्योंकि अब उनको भी अवसर मिल रहा है, वो स्टेट बैंक में GBO में अप्लाई कर सकते हैं। पर जो क्लर्क बन के चले गए, अब अभी तक वो अफसर नहीं बने। तो क्या होता है कि कैसे सरकमस्टांसेस बदलेंगे, कैसे चीजें बदलेंगी, ये किसी को नहीं पता होता। पर एक चीज जरूर होती है एक्सपीरियंस से कि हायर रैंक मींस हायर, ऑर्गेनाइजेशन के नाम मैटर नहीं करते हैं, रैंक मैटर करते हैं। तो इसमें भी आप देखेंगे कोई जरूरी नहीं है कि सभी लोग लाइन लगा के इसमें अप्लाई करने लगेंगे। मान लो एक आदमी को अच्छा एक्सपीरियंस है नेशनलाइज बैंक में और अब वो Scale 2 बनने वाला है, तो वो ये अपना एक्सपीरियंस छोड़ के दूसरे बैंक में जाएगा, ऐसा नहीं है, क्योंकि उसको फायदा नहीं है, वो वहां Scale 2 बन जाएगा, यहां दोबारा लाइन में लगेगा Scale 2 की, क्योंकि सीनियरिटी तो उसकी उसी डेट से मानी जाएगी ना जिस दिन वो स्टेट बैंक को ज्वाइन करेगा, तो फिर उसको वेट करना है Scale 2 के लिए लाइन में लग के। इससे अच्छा जो वहां वो एलिजिबिलिटी है उसको वो क्यों छोड़ के आएगा। तो हमें क्या समझना है कि सरकमस्टांसेस नहीं बदल सकते हमारे अनुसार, हमें बदलना है। अब आज हमें जो सामने नजर आ रहा है वो आ रहा है RRB की वैकेंसी, IBPS की वैकेंसीज, SBI की जब भी नोटिफिकेशन आती है वो वैकेंसीज, क्योंकि जो लोग इंटरप्रिटेशन कर रहे हैं कि PO नहीं आएगा या आ जाएगा, ये तो एक स्पेकुलेशन है, क्योंकि इसके आने से जरूर एक कंफ्यूजन पैदा हुआ है कि अब SBI PO आता है कि नहीं आता है, एक कन्फ्यूजन पैदा हुआ है, जहां इसके आने से पहले 100% ये था कि आना ही आना है SBI PO, तो अभी इससे कन्फ्यूजन तो हुआ है, पर ये कन्फ्यूजन भी क्लियर हो जाएगा कुछ दिनों में, जैसे जैसे सूचना मिलेगी, जैसे जैसे क्लैरिटी आएगी। तो इतना भी टूट जाना कि नहीं नहीं अब SBI PO नहीं होगा, मेरे हिसाब से एक्सट्रीम व्यू है, ये आएगा नहीं आएगा ये अभी एक रहस्यमय बात है, पर ऐसा नहीं है नहीं आएगा ये मान के हम बिल्कुल टूट के बैठ जाएं और हमारा कैरियर खत्म हो गया, ऐसा कुछ नहीं है। हमें सरकमस्टांसेस के अनुसार अपने को बदलना है। अगर आज मेरे सामने RRB की अपॉर्चुनिटी है, आज मेरे सामने IBPS की अपॉर्चुनिटीज है, पहले उस पे हम जोर लगा के मेहनत कर लें। SBI का जब भी आता है फिर हम उसको देख लेते हैं, पर ऐसे कोई नोटिफिकेशन आ गया, कहीं अपॉर्चुनिटी आ गई इसलिए वो मेरी अपॉर्चुनिटी छीन ली गई, ऐसा मान के मैं निराश होना शुरू हो जाऊं, मेरे हिसाब से ठीक नहीं है। ये एडिशनल अपॉर्चुनिटी भी तो हो सकती है, जब तक कुछ पता ही नहीं है तो हम इसके ऊपर इतना स्ट्रांग उदासी या खुशी के माहौल में क्यों है। अल्टीमेटली तो 3500 वैकेंसी आई है ना, वो सीधा मुझे स्टेट बैंक में मिलेंगी या किसी और बैंक के अंदर जो लोग छोड़ जाएंगे वहां पर ऐड हो जाएंगी, वैकेंसीज तो मिलेंगी ना अनएम्प्लॉयड आदमी को ही, क्योंकि 3500 लोग तो लिए ही जाएंगे ना, चाहे वो ए बैंक से बी बैंक में मूव होंगे या सीधा बी बैंक में होंगे। तो इतना कोई मतलब ऐसा भी नहीं है कि सब लोग पैनिक में चले जाए, दुखी होना शुरू हो जाए, क्योंकि काफ़ी लोगों का मूड ऑफ है, ऐसा नहीं, मेरा भी मूड ऑफ है, क्योंकि मैं भी PO की वैकेंसी एक्सपेक्ट कर रहा था, दूसरी आ गई, थोड़ा सा दिल में मतलब झटका तो लगता ही है। पर जब तक क्लैरिटी नहीं होगी, मेरा एक्सपीरियंस ये कहता है जब तक क्लैरिटी नहीं होगी हमें ऐसे गिव अप नहीं करना चाहिए, क्लैरिटी की हमें वेट करनी चाहिए,
मैंने जिंदगी में बहुत बार ऐसा देखा है, कई बार हम बहुत ज़्यादा निराश हो जाते हैं, इतना निराश होने की भी बात नहीं होती है, कई बार एक्स्ट्रा आशावान भी हो जाते हैं और वो चीज़ें नहीं भी पूरी होती है, दोनों चीज़ें होती हैं जीवन के अंदर। पर आशावान बने रहने वाला व्यक्ति हमेशा कामयाब होता है, ये पक्का है। निराशा से कोई चीज़ हाथ नहीं आती है, जो भी चीज़ हाथ आती है वो पॉजिटिविटी से आती है, आशावान रहने से आती है। जो सर्कमस्टांसेस हैं वो सबके सामने आएंगे, सबको उनको बोल्डली एक्सेप्ट भी करना पड़ेगा और उसके आगे भी बढ़ते रहना पड़ेगा। अपॉर्चुनिटीज़ हैं, अपॉर्चुनिटीज़ आएंगी, हमें पढ़ाई करते रहना चाहिए। अभी हमारा फोकस RRB पे है, उसको हम रखेंगे, उसके बाद हमारा IBPS पे फोकस है, उसको भी रखेंगे, और स्टेट बैंक की भी क्योंकि तैयारी उसी पैटर्न पे है तो उसको हम करते रहेंगे, इसमें कोई हर्ज नहीं है तैयारी करते रहने में। क्योंकि कब आ जाएगा नोटिफिकेशन ये अभी क्लियर नहीं है, क्लैरिटी आने दो पर इतना निराश मत हो, ये मेरी सलाह है आपको। गॉड ब्लेस यू ऑल।